और रायपुर से खबर, जहां जल्द ही छत्तीसगढ़ के मौसम में बदलाव होगा। 28 जनवरी को कई जिले में बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। गरज चमक के साथ हल्की बारिश होगी, तेज हवाएं, बिजली गिरने का भी अनुमान है। 1 से 3 डिग्री तक न्यूनतम तापमान बढ़ेगा। मौसम विभाग ने इस बात की जानकारी दी। तो देखिए छत्तीसगढ़ के मौसम का बड़ा अपडेट। कल बारिश का दौर रह सकता है। कल से हल्की हल्की बारिश हो सकती है। सर्दी की पहली बारिश अगर होगी तो हम कह सकते हैं कि 28 तारीख के बाद से ही होगी। ऐसे में काफी सावधान करने वाला है मौसम, क्योंकि निश्चित ही जब बारिश होगी तापमान में गिरावट होगी, और जब तापमान में गिरावट होगी तो ठंड का पारा बढ़ेगा। तो देखिए जनवरी के आखिरी सप्ताह के साथ ही छत्तीसगढ़ में मौसम का मिजाज धीरे धीरे बदल रहा है। हवा की दिशा में बदलाव के चलते प्रदेश के कई जिलों में न्यूनतम तापमान में लगातार बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है, जिससे ठंड का असर अब पहले की तुलना में कम है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले 3 दिनों में तापमान में करीब 3 डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी हो सकती है। बीते 24 घंटे के दौरान प्रदेश का मौसम पूरी तरह से शुष्क रहा है और कहीं भी बादल या बारिश नहीं हुई है। फिलहाल प्रदेश में ठंड से राहत और मौसम में बदलाव का दौर जारी है। और विंड चल रही है 120 नॉट की, जो उत्तर भारत पर सक्रिय है, और पछुआ जेट स्ट्रीम जो है 12.6 किलोमीटर की ऊंचाई से चल रही है, और इनके प्रभाव से आने वाले 28 तारीख को खास करके उत्तरी छत्तीसगढ़ में 1-2 स्थानों पर गरज चमक के साथ वर्षा भी होने की संभावना है। रायपुर में इसका प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा, और उसके बाद 1 से 3 डिग्री सेल्सियस की तापमान में गिरावट आपको देखने को मिलेगी।